दिल्ली से सिर्फ 4 घंटे दूर एक ऐसा रिजॉर्ट बताता हूँ जहाँ में दूर दूर तक आपको कोई और नहीं मिलेगा। इस रिजॉर्ट का नाम है बानबरेठा इको रिजॉर्ट। इस रिजॉर्ट में करने वाली 5 ऐसी चीजें जो आप कभी नहीं भूल पाओगे। सबसे पहली, आपका रूम यहाँ के पथरीले पहाड़ों और गार्डन्स के बीच में होगा, जहाँ तक नजर घुमाओ और कोई भी नहीं होगा, बिल्कुल शांति। दूसरी चीज है यहाँ का खाना। सोचो एक ऐसे रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खा रहे हो, चारों तरफ आपको सिर्फ हरियाली और पहाड़ ही दिख रहे हैं और ऐसे में आपका मनपसंद खाना आप खा सके, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तीसरी चीज है यहाँ की सफारी, जिसमें आपको पूरा बानबरेठा दिखाता है, जिसमें आप यहाँ का डैम देख सकते हैं, बर्ड वॉचिंग कर सकते हैं। चौथी चीज है, ये बच्चों के लिए बहुत बढ़िया जगह है। पूरी फैमिली के साथ आओ तो खेलने के लिए हर किसी तरीके का गेम्स, रिलैक्स करो और बच्चों को छोड़ दो खेलने के लिए। पांचवी चीज है यहाँ का बायाना फोर्ट और यहाँ का हनुमान मंदिर। अगर यहाँ पे वीकेंड गेटअवे के लिए आओगे तो एक दोपहर निकल के ये दोनों जगह देखो। एक काम और जरूर करो, हमें फॉलो एंड सब्सक्राइब भी जरूर कर दो।